किस कायाटी का पेन एंड बैक पेन ट्रीटमेंट होगा तो किस तरह से होगा देख लो। इसको सीधा करें। ये जो हड्डी थोड़ा टेढ़ा हो गया उसको सीधा करेंगे। थोड़ा सही हो गया लग रहा है। बहुत खुश भी है मैम। ये एरिया ज़्यादा दर्द करता है। ठीक है। इसको भी ठीक ठीक कर रहे हैं। अब ठीक है, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब।